हेलो फ्रेंड्स, ज़ाफ़िरा की रसोई में आपका स्वागत है। मैं ज़ाफ़िरा शेख आज मैं फिर आई हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। भिंडी तो हम सभी बनाकर खाते हैं, लेकिन आज हम भिंडी आलू की चटपटी सब्ज़ी बनाएंगे। हमने 4 मीडियम साइज़ के प्याज को कट कर लिया है और 4 आलू को भी हमने इतने बड़े साइज़ में कट किया है और भिंडी को भी इस तरीके से कट कर लिया है। चाहे तो भिंडी को किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। एक प्याली में हम अपने मसालों को लेंगे। 1 चम्मच भरकर लाल मिर्चा पाउडर लेंगे। आप यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे। 1 चम्मच लिया है गरम मसाला। आधा चम्मच डालेंगे चाट मसाला, जिससे भिंडी में चटपटापन आएगा। अब 1.5 चम्मच नमक लेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। अब इन सभी मसालों में डालेंगे थोड़ा सा पानी और चम्मच से सभी मसालों को मिक्स करके छोड़ देंगे, जिससे सारे मसाले अच्छे से फूल जाएंगे, जिससे भिंडी की सब्ज़ी में इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब हम बर्तन में ऑयल लेंगे, भिंडी को फ्राई करेंगे। ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही लेंगे ताकि भिंडी अच्छे से फ्राई और कुरकुरी हो सके। भिंडी को ऐसे ही चलाते हुए 10 मिनट तक फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। भिंडी को फ्राई हम इसलिए करेंगे ताकि इसमें जो चिपचिपापन है वो फ्राई करने से दूर हो जाए और भिंडी में कोई चिपचिपापन ना रहे। अगर आप भिंडी को फ्राई करके बनाएंगे तो भिंडी का टेस्ट अलग आएगा और बहुत ही अच्छा आएगा। इसको हमें बीच बीच में लगातार चलाते ही रहना पड़ेगा, क्योंकि गैस का फ्लेम हाई है, जिससे भिंडी नीचे से चिपकने का डर रहता है। तो हमें इसे लगातार चलाते ही जाना है। देखिए कितना चिपचिपापन इसमें से निकल रहा है। देखिए 10 मिनट हो गए हैं। अब ऑयल को छानते हुए भिंडी को हम निकाल लेते हैं। अब उसी ऑयल में हम आलू को भी फ्राई कर लेते हैं। आलू को भी हमें गोल्डन फ्राई करना है। दोनों को फ्राई करने से हमारी सब्ज़ी में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और सब्ज़ी जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी। दोनों को फ्राई कर लेने से हमारी सब्ज़ी में एक अलग ही टेस्ट आ जाता है। देखिए हमारे आलू भी अब अच्छे से गोल्डन फ्राई हो गए हैं। अब इनको भी हम निकाल लेते हैं। ऑयल ज़्यादा था इसलिए मैंने थोड़ा ऑयल निकाल लिया है, क्योंकि हमने जो भिंडी और आलू को भी फ्राई किया है उनमें भी ऑयल रह जाता है, इसलिए 2 चम्मच के करीब ऑयल रखा है। अब इसमें आधा चम्मच जीरा और कटी हुई प्याज डालकर प्याज को ऑयल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्याज हमें ज़्यादा नहीं पकानी, बस हल्की सी सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। देखिए हमारी प्याज सॉफ्ट हो गई है। अब इसमें आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और अदरक लहसुन के पेस्ट को अच्छे से पकाएंगे, जिसमें इससे महक आ सके। अब हमने जो मसाले भिगोकर रखे थे उसे डालेंगे। अब इनको मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखना है। अब 1 छोटा टमाटर डालेंगे और साथ ही 2 हरी मिर्च डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर ढक्कन बंद करके लगभग 5 मिनट के लिए पकाएंगे। 5 मिनट बाद देखेंगे हमारा ऑयल ऊपर आ गया है। अब 1 चम्मच कसूरी मेथी डालकर चलाएंगे और साथ ही 3 चम्मच दही ली है, जिसको हमने अच्छे से फेंट लिया है। इसको भी हम डालकर चलाएंगे। दही डालने से भिंडी में थोड़ा गाढ़ापन और खट्टापन आता है, जिससे भिंडी खाने में टेस्टी लगती है। अब हम 2 मिनट के लिए इसमें ढक्कन लगा देंगे। दही को थोड़ा पका लेंगे। 2 मिनट बाद हम देखेंगे हमारे सारे मसाले बहुत अच्छे से पक गए हैं और देखिए मसालों का कलर भी कितना अच्छा आया है। अब इसमें आलू और भिंडी को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करना है ताकि मसाले सभी सब्जियों में मिल जाए। अब इसको ढक्कन लगाकर पकाएंगे।
हमें तब तक पकाना है जब तक हमारे आलू गल ना जाए। देखिए बीच बीच में हमें इसमें थोड़ा सा चलाते रहना है ताकि सब्ज़ी नीचे चिपके ना, और गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है। हमारी सब्ज़ी लगभग पक गई है, उसे 2 मिनट के लिए ढक्कन लगाकर थोड़ा सा और पका लेते हैं। और आलू और भिंडी को अच्छे से चेक कर लेंगे कि ये गले हैं या नहीं। देखिए हमारी सब्ज़ी बन चुकी है, अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। देखिए दिखने में कितनी अच्छी लग रही है। भिंडी तो सभी घर में बनाई जाती है, एक बार आप इस तरीके से बनाकर खाइएगा, बहुत ही जायकेदार लगेगी। आप इसको मेहमान के सामने भी बनाकर सर्व कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई रेसिपी। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल।